दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार यूनिक इन्फॉर्मेशन आपके इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे खांसी का जड़ से इलाज किस तरह से करें। खांसी, सर्दी, ज़ुकाम ये आप 1 रुपये में ठीक कर सकते हैं नेचुरली, और इसका रिज़ल्ट 100% है। इसके लिए हम इस्तेमाल करने वाले हैं अजवाइन, टर्मरिक, पान और हनी। अजवाइन में बड़े पैमाने पे कैल्शियम, पोटेशियम, आयोडीन, कैरोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, विटामिन सी, लोह रहता है। उसी के साथ इसमें जो मेडिसिनल एंटीबायोटिक्स है जिसका नाम है थाइमोल, वो भी रहता है। और खांसी, सर्दी, ज़ुकाम के लिए ये बहुत ही लाभदायक है, ज़रूरी है। उसी के साथ यहाँ पे हम टर्मरिक का भी इस्तेमाल करेंगे, जो कि खांसी के लिए बहुत ही आराम देने वाला है। कुरकुमिन का प्रमाण इसमें बहुत ही ज़्यादा रहता है। उसी के साथ यहाँ पे पान लेंगे हम, जो खाने का पान रहता है। खांसी से जो गला सूखा हो जाता है उसको रिपेयर करने के लिए और टेस्ट बढ़ाने के लिए हनी का इस्तेमाल हम करेंगे। तो ये बनाने की विधि किस तरह से है हम जानेंगे। तो ये जो पान है, ये 2 पान लेने के हैं। पूरी तरह से उसको कपड़े से पोंछ के साफ़ करने का है, और उसमें 1 चम्मच अजवाइन और 1 चिमूट यानी थोड़ा सा टर्मरिक डालने का है, और उसमें आधा चम्मच शहद मिलाने का है। सुबह और शाम 2 दिन ऐसा करने से जड़ से खांसी और ज़ुकाम पूरी तरह से ठीक होता है। बहुत ही लाभदायक है, बहुत लोगों को इसका आराम मिलता है। आप भी एक बार ज़रूर करके देखिए, और आप सभी से निवेदन है कि ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।